रहीम। आप सब हाँ सहाफ़ी हजरात का मैं बहुत शुक्रगुजार गुजार हूँ कि हम जिस बंदे को आप लोगों ने टाइम दिया है आपका बहुत शुक्रिया मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं क्यों इधर आया हूँ ठीक है अठारह जून दो हज़ार बाईस की पे गवर्नमेंट ने एक थ्रेट अलर्ट जारी किया है कि कुची नाम के एक सरगना है वो सबक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को कत्ल करना चाहती हैं, ठीक है थीके? मैं वो पूछी हूँ जो आपके सामने हो ठीक है इस थ्रेट लेटर के दो दिन बाद इंटेलिजेंस इदारों ने मुझे उठाया कुछ अरसा अपने पास रखा हर जावे से उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करवाया कुछ अरसा मैं इनके साथ आस्ता उसके बाद उन्होंने मुझे रिहा कर दिया घर पे छोड़ा माफ़ी मांगा ठीक है बीस जून को उन्होंने मुझे उठाया अपने तहवील में रखा उसके बाद सारी एजेंसियों ने मुझसे इन्वेस्टिगेशन करके मुझे बाइज़त तौर पे अपने घर पे पहुंचाया, कि भाई आपने कुछ कुछ भी नहीं है मेरे फ़ोन का भी प्रांजिक किया उन्होंने मेरा भी किया उसके बाद सारा मामला मैंने किया बोला कि ख़त्म हुआ है थोड़ा सा मेरे जबान में मैं पूछी हूँ उर्दू में थोड़ा सा मसला है तफ्तीश की बात उन्होंने छोड़ा मैंने कहा कि बात ही खत्म हुई चार नवंबर को मुराद सईद ने एक प्रेस कानफ्रांस किया फिर उन्होंने ये नाम लिया कि एक बंदा है अफगानी है एक गुरु का सरगना है मेरा आप लोगों के में मैं आप लोगों के सामने हूं कि वो सरगना मैं हूं ठीक है मैं अभी अपना इंट्रोडक्शन आपके सामने करूंगा कि मैं कौन हूं ठीक है मैं उन्नीस सौ बहासी से पाकिस्तान में रहता हूं एक घर मेरा इस्लामाबाद में है अपना एक घर मेरा पेशावर के पोश इलाके में मैं एक बिजनेसमैन हूँ मेरा पंद्रह बच्चे ठीक है मैं अफगान हूँ मेरा पंद्रह बच्चे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे अभी भी आला यूनिवर्सिटी से पारे हैं हैं मेरा बेटा है मेरे सामने जो है ए इन्होंने जी आई एस या जमालोजी किया दूसरा बेटा जो हमारा है उन्होंने इंटरनेशनल रिलेशन पी सी एस किया जो तीसरे मेरा बेटी है वो आपकी काम से वापस आए वो अभी पारे हो रहा है जर्नलिज्म से तीसरी चौथी बेटी जो हमारा है वो मेडिकल कॉलेज में मेरा अफगानिस्तान में माइनिंग का कारोबार है मेरा अपना बिजनेस है 54 किलोमीटर पहाड़ क्रोमाइट का मेरा अपना है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पाकिस्तान की इकानी में बहुत किरदार अदा किया है क्योंकि हमारा पैसा जो है इधर पाकिस्तान में डॉलर में आ जाता है मैं एक बिजनेसमैन मैन अगर मैं कोई दहशत होता तो उनतीस तारीख पे मैं उम्र से आया हूँ ये मेरे पासपोर्ट है मैं आपके सामने ये दिखाता हूँ कि मैं ये स्टेम है कि मैं उम्र पे गया था और मैं आया हूँ इससे पहले मैंने ब्रसल का यूरोप गया था एक दहशतगर कैसा हो सकता है कि वो दुनिया के चक्कर लगा दे फिर एजेंसियों ने मुझे क्लियर किया बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ये थ्रेट अभी मेरे लिए मेरे बच्चों के लिए मेरे जान के लिए खतरा है मेरे मैं मुरासिद के एक दिन बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराना चाहता था लेकिन मेरे यहाँ आने तक क्योंकि इतना रसाई नहीं था मैं चार दिन मैं इधर आपके पास पहुंच गया हूँ तो अभी मेरे खान साहब से मोराद सईद से की पी के, के वजीर अला से जितने भी ये लोग हैं, जिसको ये रिपोर्ट किसी ने दिया था मुझे वो बंदा चाहिए ये बंदा ला कर मेरे मेरे सामने बिठा कि जिस तरह मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हूँ किसने, किसके कहने पे एक मुआज़ मैं अपने कबीले का सरबरा हूँ मैं कोई छोटा आदमी नहीं मैं अपने कूची कबीले का सरबरा हूँ इक्यावन कबीले इधर मैं इनका जरगा भी करता हूँ इनके सिस्टम अब भी मेरा डिमांड किया है इनसे कि खान साहब आप एक लीडर हैं ठीक है आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं आपके आप, आप उनकी ना सुने मेरा ये डिमांड है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक आजाद इदारा है कि एक आजाद इन्वेस्टिगेशन हम पे बना दे अगर मैं मुजरिम साबित हुआ तो मैं पूछ ही हूँ सिंपल आदमी हो तारीख पे तारीख नहीं देना सुप्रीम कोर्ट के सामने मुझे पांसी दे दे वरना मुझको तकलीफ हुई मेरे बच्चों को तकलीफ हुई मेरे खानदान को तकलीफ हुई दो रास्ते हैं खान साहब आपके साथ जो लोग हैं वो पठान है ठीक है मुरा सईद भी पठान है मैं उनकी इज्जत करता हूँ खान साहब की इज्जत करता हूँ दो रास्ते हैं, सुप्रीम कोर्ट के रास्ते पे हमारे साथ चल जाता है या पश्तून की जरगे के जरिए मैं पश्तून की जरगे के लिए भी तैयार हूँ मेरा कबीला है पश्तून जरगा उनको पसंद है सुप्रीम कोर्ट से मेरा यह दरख्वास है ये रिक्वेस्ट है कि आप एक आजाद कमीशन बनाए आप एक जी आई टी बनाए मुझे इन्वेस्टिगेशन करें अभी इस थ्रेड के बाद मेरे जान को खतरा है मेरे बच्चों को खतरा है मैं रियासत पाकिस्तान से मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं हुकूमत पाकिस्तान से आर्टिकल ट फोर डेश थ्री के तहत अपना तहफ़ का तकाजा करता हूं अगर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की हुकूमत हमें यह तहफ़ नहीं दे सकते तो आप सहाफी हजरात के सामने में इंटरनेशनल फोरम के उनसे अपील करता हूँ कि मेरे जान को खतरा है हमें तहफ़ फराहम कर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा इतना बिजनेस है कि 200-300 लोग मेरे साथ काम करते हैं आप अपने एम बी सी काबल में हैं उनसे कन्फर्म कर ले के मैं कू मैं जर्गे मैंने पाकिस्तान के लिए बहुत काम किया है दोनों मुल्कों के रवाबित बनाने के लिए मैंने अहम किरदार अदा किए पुल की हैसियत मैंने अदा किया है चालीस साल से मैं इधर रहता हूँ चालीस साल से मेरा पंद्रह बच्चे कच्ची से लेकर यूनिवर्सिटी तक मैं कैसा दहशत को हो सकता हूँ दहशत तो वो हो सकता है जिसको पैसों की ज़रूरत हो जिसकी चीज़ की ज़रूरत हो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने घर दिया है अल्लाह ने इज़्ज़त दिया है अल्लाह ने बच्चे दिया है वो सारे पाकिस्तान ये मेरा बेटा है पाकिस्तान में पैदा हुआ है इन्होंने यहाँ पढ़ा है तो मैं इधर खाता हूँ इधर पीता हूँ मैं वो जो मुझ पर दावा है मैं आज़िर हूँ अभी जो हमारे बिजनेस को जो नुक़सान पहुँच गया है मेरे इज़्ज़त को जो नुक़सान पहुँच गया है मेरा तकाजा है अदालत उजमाए पाकिस्तान से सुप्रीम कोर्ट से कि भाई या मुझे बाज़्ज़त तरीके से या मेरे गर्दन में रसीब आंधे मैं इस बात के लिए आया हूँ आप लोगों को बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टेम दिया है लेकिन मैं एक बार फिर हुकूमत पाकिस्तान रियासत पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ए डिमांड करके कि 184 एटी फोर डिस्ट्री के तहत हमें तहफ़ फाहम करें क्योंकि इस तरह आप सहाबी हजरात को पता है कि ये चीज़ आ जाए इसके बाद क्या होता है इसके बाद क्या होता है आप सब ये मालूम है इस तरह बंद उसे किया होता है बहुत शुक्रिया आपका मैं आपके सवाल के जवाब के लिए तैयार हूं मेरा नाम है नुरहमान कुची मैं कुची का बिले का सरबराह हूं इधर पाकिस्तान में हमारे साथ फिफ्टी वन हमारा अपना जो कबीले अफगानिस्तान में जितने लोग रहता है उसमें पच्चीस परसेंट लोग कूची है ट्राइबल का है मैं अपने कबीले का सरबराबाल उन्होंने गैर कानूनी मुझे उठाया ठीक है ना कोई मुझसे मैंने अदालत का रिक्वेस्ट किया है वो उस वक्त तो आपको मालूम है कि क्या सूरत हाल होता है ठीक है मैं तो गरीब बंदा हूँ मेरा तो इतना असर रसूख नहीं है यह आने तक ये हमारा आवाज़ आप दुनिया तक पहुँचाए आप सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचाए अभी मैं हाज़िर हूँ मैंने तो कहा कि उन्होंने इन्वेस्टिगेशन किया है बात ख़त्म हुई है जब बाद में चार तारीख में प्रेस कॉन्फ्रांस में यह बात आ जाता है तो मैं मजबूर हो गया मुझ पर दावा किया है दो रास्ते हैं सुप्रीम कोर्ट में आ जाता है या पश्तून की जर्गी के जरिए में आ जाता है मैं आपके आपके साथ बातचीत के लिए तैयार हूँ आप आ जाए अगर मैं मलामत हो जाओ तो जो सदा हुकूमत का है अदालत का है मैं इनके लिए तैयार हूँ अगर उन्होंने झूठा इल्जाम लगा दिया तो फिर वो मैं अदालत में बताऊंगा मैं वहां वो डिमांड करूंगा जब आपको कर दिया। आपको कर मैंने कहा कि बात खत्म हुई ठीक है अभी मैं कोर्ट के लिए आया हूँ ठीक है मैंने तो कहा कि एजेंसी ने मुझे क्लियर कर दिया छोड़ दिया ठीक है

आ गया हूं तो इससे बात तो खतरा हो गया आपको पता है आप पहले अगर नहीं था तो आप तो है क्योंकि वो तो मुझे नहीं छोड़ता है दो रास्ते हैं कौन सी रास्ते पे हमारे साथ जाता है मैं हाजुर इनको तो उनसे आप पूछ ले वो आप वो दे दे कि ने मुझे क्लियर किया बाद में क्यों मेरा नाम ले रहा है उन्होंने तो मेरा पीछा नहीं छोड़ दिया मैं तो हाजिर हूँ तो ऐसे नहीं जाऊंगा मैं तो सुप्रीम तो कोर्ट के सामने उस वक्त अब बैठ जाऊंगा जब तक मुझे इंसाफ नहीं मिला मैंने तो कहा कि एजेंसियों ने मुझे उठाया बात खत्म हो गई अभी जो दोबारा नहीं उन्होंने किया तो मैं मजबूर हुआ मैंने कहा कि बस दो दिन चंद दिन के मामला था खत्म हो गया जब खत्म नहीं तो अभी मैं मजबूर हूँ सुप्रीम कोर्ट के फिर जाऊँ नहीं मेरा पीटीआई की नहीं मेरा मेरा कोई ताल्लक किसी सियासी जमात से मेरा मै, मैं मैं क्योंकि मैं अफगानिस्तान को मेरा इस सियासत में कोई काम नहीं है हाँ